दोस्तों, अगर आप भी एमएस प्लेयर के यूजर हो और आप एमएस प्लेयर में किसी भी वीडियो को प्ले करते हो तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होता है। दिस ऑडियो फॉर्मेट EC3 इज नॉट सपोर्टेड और आपके मूवीज या वेब सीरीज में आवाज नहीं आती है। तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ 100% वर्किंग सोल्यूशन। तो उसके लिए आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा और मेरे बताए गए स्टेप को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना लेट करते हुए। आपको अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आ जाना होगा अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे एंड यहाँ से आपको अपने एमएस प्लेयर एप्लीकेशन पे इस प्रकार से होल्ड करना है एंड देन आपके सामने पॉपअप आएगा एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा IF इन्फो का। आपको इस पे क्लिक कर देना है। देन इस प्रकार के इंटरफेस पे आ जाओगे। ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे फोर्स स्टॉप का। आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है एंड अपनी एप्लीकेशन को एक बार फोर्स स्टॉप कर देना है। जी हाँ गाइस, एंड देन आपको वन स्टेप बैक आना है। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर स्टोरेज यूजेस का, तो आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है एंड देन यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। यहाँ से आपको क्लियर जैसे कर देना है एंड क्लियर डाटा पे क्लिक करके इसका डाटा जो है उसको क्लियर कर देना होगा। एंड जैसे आप इसका डाटा क्लियर कर लेते हो आपका ये स्टेप कंप्लीट हो जाता है। ठीक, अब आपको पूरा बैक करके अपने फ़ोन को होम स्क्रीन पे आना है एंड यहाँ से आपको फिर से ओपन करना है अपना प्ले स्टोर एप्लीकेशन एंड देन यहाँ पे आपको सर्च कर देना है MX प्लेयर एंड MX प्लेयर एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लेना है एंड आपको यहाँ पे चेकआउट कर लेना है कि आपका MX प्लेयर एप्लीकेशन अपडेट तो नहीं मांग रहा है। इनकेस अपडेट मांग रहा है तो इसको आपको प्यार से मोहब्बत से अपडेट कर देना है। जी हाँ गाइस, एंड अपडेट होने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है एंड ओपन करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा कस्टम कोड का। ये कोड आपको कहाँ से मिलेगा, इससे आपको कैसे डाउनलोड करना है ये वीडियो के लास्ट में बता दूंगा मैं आपको, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना। ठीक, मैं कहीं भी बता सकता हूँ। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे, कैंसिल एंड ओके का। आपको सिंपली से यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक कर देना है। देन आपके सामने रिस्टार्टिंग ऐप रिलोड कोड का ऑप्शन आएगा। आपको ओके करना है। आपका एमएस प्लेयर एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली क्लोज होगा एंड ऑटोमेटिकली ही ओपन हो जाएगा और आपका कस्टम कोड आपके एमएक्स प्लेयर में अप्लाई हो जाएगा। तो चलिए अब हम आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं। यहाँ से हम अपने उस वीडियो को प्ले करेंगे जिसमें दिस ऑडियो फॉर्मेट EC3 इज नॉट सपोर्टेड की प्रॉब्लम देखने को हमें मिल रही थी एंड देख सकते हैं हमने उस वीडियो को प्ले किया है, हमें ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है। मेरी वीडियो बिल्कुल स्मूथ और प्रॉपर तरीके से चल रही है, आवाज़ भी प्रॉपर आ रहा है। तो इस प्रकार से आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा तो कमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो में दोस्तों के पास जरूर शेयर करना। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आपको कोड कहाँ से मिलेगा। तो सबसे पहले मैंने सब कुछ सेट कर रखा है। आपको सिंपली से मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है, मेरे टेलीग्राम चैनल पे आना है। आपको ये पोस्ट दिखेगी, इसी पोस्ट के नीचे आपको वो कोड मिल जाएगा, डाउनलोड करना, अप्लाई करना। अभी कुछ लोग ऐसे भी होंगे महान भाव जो कहेंगे कि हम तो टेलीग्राम यूज नहीं करते तो हम क्या करें, तो उनके लिए भी है मेरे पास सोल्यूशन। वो सब आ जाएं अपने बाय डिफॉल्ट ब्राउजर के अंदर एंड जहाँ पे आपको सर्च टैब पे क्लिक करके सर्च कर देना है MX प्लेयर कस्टम कोड। जी हाँ गाइस, एंड जैसे सर्च करोगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। आपको इसी वेबसाइट को ओपन कर लेना है एंड ओपन करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड बटन का ऑप्शन देखने को मिलेगा एंड आपके सामने एक छोटा सा ऐड आएगा। आपको क्लोज बटन पे क्लिक करके इसको कट कर देना है एंड देन इस प्रकार के इंटरफेस पे आप आ जाओगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे कोड देखने को मिल जाएंगे, बट मैं आपको कहूँगा कि सबसे ऊपर वाला कोड जो होगा पहला वाला, आपको उसी को डाउनलोड करना है। करना क्या है, डाउनलोड पे क्लिक कर देना है एंड क्लिक करते ही आपकी फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। देख सकते हैं फ्यू सेकंड के अंदर हमारी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप कस्टम कोड को डाउनलोड कर सकते हो। अप्लाई कैसे करना है मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो अप्लाई करो, प्रॉब्लम सॉल्व करो, कमेंट करके बताओ प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। तो वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को शेयर कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग मी।